SML ईसुज़ू स्कूल बस, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। स्टार्ट नहीं होने का रीज़न हम लोग जाके पूरा चेक कर लिए। ये पूरी वायरिंग मेल्ट हो गए है, वायरिंग यानी चिपक के है, यानी वायरिंग पूरी नीड टू रिप्लेस, यानी कंप्लीट नया किट डालने की ज़रूरी था। यहाँ पे हम लोग पूरा खोल के देख लिए। खोलने का रीज़न क्या था, यानी वायरिंग किट अवेलेबल नहीं है। अगर वायरिंग किट का जो कास्ट है ना 27,000 है, इंजन और बम्पर के तक का, और ये जो बैक लाइट को जाने का था 15 से 18,000 है। और ये 2 किट भी नीड टू रिप्लेस करने का था। एक तो हम लोग कर लिए और वायरिंग पूरी यानी मेल्ट हो गया था यहाँ पे। यानी इसकी वजह से यानी फ्यूज़ेस जो है ना इसके अंदर, फ्यूज़ बॉक्स के अंदर ये जो नंबर जो है ना जलने का रीज़न क्या है, यानी 5 और 10, 15, 20, 25, 30 जो 40 एम्पीयर के जो फीस है ना, इन्हें कोई मालूम है कोई नहीं मालूम है, यहाँ चिपक के है ना। तो चिपकने का रीज़न जो है ना, फ्यूज़ कैपेसिटी जितना है लोड उसको बर्दाश्त करता है उतना ही फ्यूज़ डालना है। अगर ज़्यादा कैपेसिटी का फ्यूज़ डाले तो वायरिंग पूरी जल के बर्न हो जाता है इसके अंदर। तो उसकी वजह से वायर का प्रॉब्लम, वायरिंग में शार्ट हो गया। शार्ट होने का रीज़न ये फ्यूज़ेस का प्रॉब्लम की वजह से हो सकता। और हर एक फ्यूज़ कैपेसिटी जितना नंबर का है उतना नंबर का डालना, और ज़्यादा कैपेसिटी का नंबर का डाले तो वायरिंग इस हालत का हो जाता। और ये मेरे सामने जो काम करे नाम इकबाल भाई है, दोस्त मेरे। तो इनका शॉप का नाम मदीना ऑटो इलेक्ट्रिकल वर्क्स है। और इकबाल भाई मैं दोनों मिलकर काम करिए गाड़ी का। एक दिन पूरा चेक कर लिए, दूसरे दिन 2 बजे से 8-9 बजे तक काम करें हम लोग। गाड़ी एकदम नंबर 1 सक्सेस हो गया, गाड़ी स्टार्ट हो गई। मगर उसके अंदर डिफरेंशियल प्रेशर सेंसर का एक कोड आ रहा था, और पार्किंग लाइट शॉर्ट हो रहे थे, और इंडिकेटर्स, और थोड़ा रिवर्स का ये बैक लाइट का जो वायरिंग किट है ना वो भी नया डालना। तो उसको सेकेंड टाइम डालने के लिए हम लोग उसको वेट कर रहे हैं अभी गाड़ी आने के लिए। गाड़ी तो अभी स्कूल को चल रही। और ये जो ECM भी आदि, ये जो कनेक्टर्स है ना, ये शॉर्ट होने का ताल्लुक़ हो सकता है। और जो बात क्या है, यानी ECM भी प्रॉब्लम होने का रीज़न हो सकता है। ये फॉल्ट कोड है यहाँ पे। और हम लोग पूरा चेक कर लिए। एक चेक करने के बाद में एक डिफरेंशियल प्रेशर सेंसर का कोड आ रहा, और ये डिफरेंशियल प्रेशर सेंसर यदि ये है, और ये जो बस है ये इसकी। और हम लोग गाड़ी पूरा एकदम गाड़ी स्टार्ट हो गई, गाड़ी ओके हो गई। और ये जो इसके जो रीज़न क्या है, यानी वायरिंग का प्रॉब्लम की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। और ये मेरा शॉप का नाम है ये। और ये मेरा विजिटिंग कार्ड है, ऊपर वाला नंबर। ये मेरे दोस्त का विजिटिंग कार्ड है, मदीना ऑटो इलेक्ट्रिकल, मदीना A to Z बोल के है। ये DMOH ऑफिस के अपोजिट में है, ऑटो नगर, हनुमान जंक्शन, नियर हनुमान जंक्शन के पास है। और यहाँ पे भी हम लोग गाड़ियाँ बहुत से काम करते हैं हम लोग भी, यानी हर तरह की गाड़ी, यानी A to Z, यानी कार, स्मॉल कमर्शियल व्हीकल, लाइट कमर्शियल व्हीकल और हेवी कमर्शियल व्हीकल, हर चीज़ का काम होता।